नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका अपने चैनल फैक्ट विद अर्पित में। बताएंगे आज कुछ नया सा घरेलू नुस्खा, स्वदेशी उपाय। अगर आपको नींद अच्छे से नहीं आती है या रात में बार बार नींद खुल जाती है, खर्राटे आते हैं, तो इसका एक ही मतलब है कि आपका वात बढ़ा हुआ है, यानी आपकी वायु बढ़ी हुई है। इसका बहुत ही सरल उपाय हमारे आयुर्वेद में दिया गया है, जो कि मैं आपको आज बताने वाला हूँ। इतना सरल उपाय है कि आप इसे अपने घर पे ही यूज कर सकते हैं। रात को सोने से पहले गाय का घी हल्का गर्म कर लें। इतना ही गर्म करें कि वो बस पिघल जाए। गर्म करने के बाद दोनों नाक में हल्का सा एक एक बूंद डालें और हल्के से खींचें। ऐसे ज़्यादा जोर से नहीं, वरना ये ज़्यादा अंदर जा सकता है। हल्के से खींचें, खींच के छोड़ दें और सो जाएं। इसके बाद आपको नींद अच्छी आएगी, खर्राटे बंद हो जाएंगे, 6 घंटे की नींद आएगी, खराब सपने खत्म हो जाएंगे, रात में नींद नहीं खुलेगी, खर्राटे नहीं आएंगे। खर्राटे आने का सबसे सरल और सबसे सटीक उपाय हमारे आयुर्वेद में दिया हुआ है। खर्राटे आने का सिर्फ एक ही कारण है, वात, वायु बढ़ी हुई। मैंने पिछले वीडियो में भी वात से रिलेटेड कई सारी चीज़ें बताई थी। वात से हमें कम से कम हज़ारों रोग हो सकते हैं और इन्हें हम अपने ही घरेलू नुस्खों से ठीक कर सकते हैं। तो ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और कमेंट में बताइए आपको कौन सी समस्या है या आपकी किस समस्या का इलाज आप चाहते हैं। हम आपको उसके बारे में ज़रूर बताएंगे। थैंक यू। तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।